नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो के जरिए दो ऐसे गजब के घरेलू उपाय बताऊंगा जिसके द्वारा आप छाती और गले में जमे कफ को सिर्फ एक बार में ही निकाल लेंगे। जी हाँ दोस्तों, खांसी सामान्यतः जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है, लेकिन यह एलर्जी, अस्थमा, एसिड रिफ्लेक्स, शुष्क हवा और कुछ दवाओं के कारण भी हो सकती है। दोस्तों, खांसी अत्यधिक पीड़ादायक और परेशानी करने वाली हो सकती है। बदलते मौसम में खांसी, जुकाम, बुखार जैसी बीमारी होना बहुत ही आम बात होती है। जब खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां होती है तो इसके साथ एक बीमारी और भी होती है जो छाती और गले में बलगम जमने की बीमारी होती है। गले में बलगम जमने से हमें सांस लेने में तकलीफ महसूस होती है तथा यह कई अन्य बीमारियां उत्पन्न कर देती है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए हमें दवाइयों का सेवन करना पड़ता है जो कि बहुत ही जल्द असर नहीं दिखाती है। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के जरिए आपको दो ऐसे गजब के घरेलू उपाय बताऊंगा जिनका मात्र एक दिन का उपयोग करने से ही आप छाती और गले में जमे कफ से छुटकारा प्राप्त कर सकेंगे। जिनमें पहला नुस्खा है प्याज के रस का सेवन करना। दोस्तों, प्याज कच्चा खाने के साथ ही सब्जियों में तड़का लगाने के लिए भी उपयोग किया जाता है। ये खाने में स्वाद बढ़ाने के साथ ही सेहत के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण मौजूद होते हैं जो शरीर को कई तरह की बीमारियों से बचा लेते हैं। प्याज का रस छाती में जमा कफ को निकालने में बेहद फायदेमंद होता है। कफ का इलाज करने के लिए 2 प्याज छीलकर आप पीस लीजिए। अब इसका रस निकाल कर इसमें एक नींबू का रस मिलाए। इस मिश्रण को 1 कप पानी में डालकर 3 से 5 मिनट के लिए उबाल ले। अब इसके पश्चात इसको गुनगुना करके इसको पीने से छाती में जमा कफ निकल जाता है। वहीं पर हम राई का प्रयोग करते हुए इस समस्या से निजात प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपकी छाती में या फिर गले में कफ जमा हुआ है तो आप आधा चम्मच पिसी हुई राई लें और उसके अंदर चुटकी भर सेंधा नमक मिला लीजिए और उसके अंदर थोड़ी सी मिश्री और भी मिला लीजिए। इन तीनों से एक आप मिश्रण तैयार कर लीजिए। इस मिश्रण का आप पानी के साथ फांकी मारे। इस उपाय को आपको दिन में 2 बार अपनाना है। 2 से 3 दिन तक लगातार इसका इस्तेमाल करने से कफ पतला होकर बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो फ्रेंड्स।